पाकिस्तान रेलवे की रिकॉर्ड कमाई, 2024 की जबरदस्त कामयाबी। एक वक्त था जब पाकिस्तान रेलवे तेजी से खसारे की तरफ जा रही थी, मगर अब खसारे में जाने वाली ये रेलवे तेजी से मुनाफे की तरफ जा रही है। पाकिस्तान रेलवे ने माली साल 2024 में हैरत अंगेज कारकर्दगी दिखाई, जिससे कुल आमदनी 88 अरब रुपए तक पहुंच गई। ये हदफ 73 अरब रुपए था, लेकिन शानदार खिदमत और मेहनत से ये नया रिकॉर्ड कायम हुआ। डॉन न्यूज के मुताबिक पाकिस्तान रेलवे के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर आमिर अहमद बलोच कहते हैं, मुसाफिरों और मालगाड़ियों की खिदमत इस कामयाबी की बड़ी वजह है। मालगाड़ियों की आमदनी 18 अरब रुपए से बढ़कर 28 अरब रुपए तक आ गई है। मुसाफिर खिदमत में नई कोचेस, बेहतर खाने और अपग्रेड शुदा लाउंजेस शामिल किए गए हैं। अगले माली साल 2025 में 100 अरब रुपए का हदफ मुकर्रर किया गया है। ये पेशरफ न सिर्फ पाकिस्तान रेलवे बल्कि पाकिस्तान की मईशत के लिए भी एक रोशन उम्मीद है।